इसके अंदर भी बच्चे हैं। इसका माँ बैठी हुई है, रेड आइज है। ये बच्चा है, इसके इधर भी है और इस इधर भी है। ये देखिए कोने कोने में बैठे हुए हैं ये। और अंडे भी है और 2-3 अंडे और भी है। देखते हैं, देखिए इधर एक बच्चा है।